दोस्तों ये लड़की जिम से आकर जैसे ही दरवाजा खोलती है तो इसके घर के अंदर एक डरावना मोनेस्टर खड़ा होता है, लेकिन ये लड़की इसे देख नहीं पाती है और टैक्सी ड्राइवर को पैसा देने के लिए अपने पर्स से पैसा निकालने लगती है। लेकिन इसे पता नहीं होता है कि ये जब पीछे मुड़ेगी तो फटकर हाथ में आ जाएगी। तभी ये लड़की टैक्सी ड्राइवर का वेट करती रहती है, लेकिन इसका टैक्सी ड्राइवर आने में बहुत लेट कर रहा था। तभी ये लड़की अपने पर्स में पैसे रखकर जब अचानक से पीछे मुड़ती है तो कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले मैं भोलेनाथ से प्रार्थना करूंगा, हे भोलेनाथ जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे उनके माता पिता को हमेशा खुश रखना। और हाँ, आप कमेंट में हर हर महादेव जरूर से लिख देना। तो आगे पहली दोस्तों ये लड़की जैसे ही मुड़ती है तो इस मोनेस्टर को देखकर बेचारी की फटी जाती है और पैसे पूसे को छोड़कर भागी जाती है।